ये बड़ा कबूतर और चूज एक पुरानी रेल की पटरी पर एक अनार का पेड़ लगाते हैं। फिर हर रोज पेड़ को पानी देते हैं और फिर पेड़ बड़ा हो जाता है और फल लगाते हैं। अब चूज और कबूतर उसी पेड़ से फल खाते और उसी पेड़ पर घोंसला बनाकर रहने लगे। लेकिन एक दिन उसी पटरी पर ट्रेन आ गई। कबूतर ने ट्रेन को रोकने की खूब कोशिश की, लेकिन तेज स्पीड में ट्रेन पेड़ से टकरा गई और पेड़ टूट गया। घोंसला भी गिर गया। लेकिन अगले दिन उसी टूटे पेड़ से एक नया अनार का पौधा उगाता है और फल लगाते हैं। लेकिन कबूतर और चूज रोने लगते हैं। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।